Hi everyone, I am Manish Mittal from Surat School, where every child is special. Surat School always aim to create all our development of the students. Dear students, today I discuss with you 11th business study where topic is human activity. Dear students, human activity. What is the meaning of human activity? Any activity which are undertaken by a person to meet his requirement is known as human activity. कोई भी काम जो व्यक्ति ने अपनी requirement को पूरा करने के लिए किया है, that work is known as human activity. Again I repeat it, any activity which are undertaken by a person to meet his requirement is known as human activity. Just like a person sale of goods कर रहे हैं, sales of goods, that is also activity, human activity. Taxi driver है, taxi driving कर रहे, that is also human activity. Even if यदि वो किसी temple में cleaning का काम कर रहे, work in temple, it is also an human activity. Any activity which are undertaken by person to meet his requirement is known as human activity. Human activity are two types. First is economic activity, second is non-economic activity. Human activity are two types, that is economic, other non-economic. First of all, I discuss with you economic activity. Those activities which are undertaken by a person to earn money, with the objective of to earn money. Those activities जो एक व्यक्ति ने की है किस उद्देश्य से, पैसा कमाने के उद्देश्य से, that activity is known as economics activity. Again I repeat it, those activities which are undertaken by person with the objective of to earn money, that is known as economics activity. Dear student, economics activities में कौन कौन सी activities include है? Business, profession and employment. Three types of business activities. First is business, second profession, third employment. Here non-economic activities, those activities which are undertaken by person to meet his mental satisfaction. वो activities जो एक व्यक्ति ने perform की है अपने mental satisfaction के लिए, not to earn money, जिसमें वो पैसा कमाना नहीं चाहता, केवल अपने मन की खुशी के लिए. Just like without money, एक व्यक्ति ने मंदिर में सफाई का काम किया है, वो नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज है. एक स्वीट मेकर ने मिठाइयां बनाई चिल्ड्रन में डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, दैट इज नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी. डिफरेंट दोनों बातों क्लियर कीजिए यहाँ पर. इकोनॉमिक, यदि वो क्लीनिंग के वर्क के लिए पैसा ले रहा है, दैट इज द इकोनॉमिक एक्टिविटी. और यदि वो क्लीनिंग के वर्क के लिए पैसा नहीं ले रहा है, केवल मेंटल सेटिस्फेक्शन के लिए कर रहा है, दैट इज अ नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी. इज इट क्लियर? दो इन इकोनॉमिक एक्टिविटी ऑब्जेक्टिव अर्न मनी, इन नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी ऑब्जेक्टिव नॉट टू अर्न मनी, ओनली मेंटल सेटिस्फेक्शन. हियर इकोनॉमिक एक्टिविटीज आर थ्री टाइप्स. फर्स्ट वन बिजनेस, सेकंड प्रोफेशन, थर्ड इज एम्प्लॉयमेंट. Dear students, first of all, I discuss with you business. Business is those economic activities which is done on regular basis to earn profit through production and sale of goods and services. Dear students, note down this. Business is that economic activity. Business वो पैसा कमाने वाली activity है, under which are done on regular basis. जो आप रेगुलर बेस पर करेंगे, ऐसा नहीं एक बार करेंगे. यहाँ पर रेगुलर बेस को आप समझिए कि अगर एक व्यक्ति ने अपना सेकंड हैंड स्कूटर सेल किया है, दैट इज नॉट बिजनेस. बट एक स्कूटर सेलर ने स्कूटर सेल किया है, क्योंकि वो रेगुलर करेगा और सेकंड हैंड स्कूटर वो रेगुलर नहीं कर पाएगा, तो इसलिए बनाए रेगुलर बेसिस टू अर्न प्रॉफिट, प्रॉफिट कमाने के उद्देश्य से. यहाँ पर आपको मैंने अभी बताया कि स्वीट मेकर ने स्वीट बनाई किसके लिए, डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, वो बिजनेस में नहीं आया है, लेकिन वो सेल करके प्रॉफिट कमाना चाहते हैं, दैट इज द बिजनेस. टू अर्न प्रॉफिट थ्रू प्रोडक्शन एंड
सेल ऑफ गुड्स एंड सर्विस, प्रोडक्शन, यहां पर प्रोडक्शन बेटा इंडस्ट्री भी आ गया है, सेल में ट्रेड हो गया है, और गुड्स एंड सर्विस, सर्विस को यहां पर समझने वाली बात है बैंकिंग, इंश्योरेंस, वेयरहाउसिंग, ऑल ऑफ दीज आर द इंक्लूडेड इन सर्विस। तो डियर फ्रेंड अगेन आई रिपीट इट, दोज एक्टिविटीज विच आर अंडरटेकन ऑन रेगुलर बेसिस टू अर्न प्रॉफिट थ्रू प्रोडक्शन एंड सेल ऑफ गुड्स एंड सर्विस, थ्रू प्रोडक्शन एंड सेल ऑफ गुड्स एंड सर्विस, ये आपके लिए बिजनेस की डेफिनेशन हुई। यहां पर नेक्स्ट प्रोफेशन, प्रोफेशन इज डेट इकोनॉमिक एक्टिविटी विच इज कंडक्टेड बाय पर्सन हैविंग सम स्पेशल नॉलेज एंड स्किल, स्पेशल नॉलेज एंड स्किल विच इज यूज्ड टू इम्पार्शियली टू सर्व द वेरियस सेक्शन ऑफ सोसाइटी। प्रोफेशन क्या है, प्रोफेशन वो इकोनॉमिक एक्टिविटी से पैसा कमाने की जिसके लिए आपको स्पेशल नॉलेज, स्किल, किसी ज्ञान की डिग्री की जरूरत होगी, और उस ज्ञान और डिग्री का आप यूज करेंगे सोसाइटी को सर्विस प्रोवाइड करके, वहां से आप पैसा प्राप्त करेंगे। जस्ट लाइक आपके लिए स्टेटमेंट लॉयर, यहां पर आपके लिए डॉक्टर, चार्टर्ड अकाउंटेंट, ऑल ऑफ दीज आर द प्रोफेशन, क्योंकि इनको करने के लिए आपको क्या चाहिए स्टूडेंट्स, डिग्री चाहिए, इससे आप सोसाइटी को हेल्प करेंगे। अगेन आई रिपीट इट, प्रोफेशन इज डेट इकोनॉमिक एक्टिविटी विच इज कंडक्टेड बाय पर्सन हैविंग सम स्पेशल नॉलेज एंड स्किल विच इज यूज्ड टू इम्पार्शियली सर्व द वेरियस सेक्शन ऑफ सोसाइटी, सोसाइटी को हेल्प करते वो पैसा अर्न कर पाएगा। तो डेटमेंट ये आपने प्रोफेशन की हुई है। नेक्स्ट पर एम्प्लॉयमेंट, एम्प्लॉयमेंट इज डेट इकोनॉमिक एक्टिविटी अंडर विच ए पर्सन वर्क फॉर द अदर, एक व्यक्ति दूसरों के लिए काम करेगा, यहां पर जो काम कर रहा था अपने खुद के लिए कर रहा था, यहां पर वो काम करेगा दूसरों के लिए काम करेगा, एंड रिसीविंग सैलरी रेमुनरेशन इन लियू ऑफ डेट सर्विस, उस काम के बदले में उसे क्या मिलेगा, पैसा मिलेगा, रेमुनरेशन मिलेगा। तो एम्प्लॉयमेंट, एम्प्लॉयमेंट इज डेट इकोनॉमिक एक्टिविटी अंडर विच ए पर्सन वर्क फॉर द अदर, एक पर्सन दूसरे के लिए काम कर रहा है, एंड रिसीविंग रेमुनरेशन इन लियू ऑफ डेट वर्क सेट सर्विस, उस काम के बदले में उसे क्या मिल रहा है, पैसा मिल रहा है, जिसके जो काम वो दूसरे के लिए कर रहा है। डियर स्टूडेंट इकोनॉमिक एक्टिविटी के तीन टाइप बताए, बिजनेस, प्रोफेशन, एम्प्लॉयमेंट। अगेन आई रिपीट इट, ह्यूमन एक्टिविटी जिसके अंदर एक व्यक्ति कोई भी काम कर रहा है, इसके दो पार्ट इकोनॉमिक, नॉन इकोनॉमिक, इकोनॉमिक जिसमें ऑब्जेक्टिव क्या है, पैसा अर्न करना, नॉन इकोनॉमिक जिसमें ऑब्जेक्टिव क्या नहीं है, पैसा अर्न करना नहीं है। बिजनेस, बिजनेस इज दैट इकोनॉमिक एक्टिविटी विच इज कंडक्टेड बाय पर्सन ऑन रेगुलर बेसिस टू अर्न प्रॉफिट थ्रू प्रोडक्शन एंड सेल ऑफ गुड्स एंड सर्विस। प्रोफेशन, प्रोफेशन इज डेट इकोनॉमिक एक्टिविटी विच इज कनेक्टेड बाय पर्सन हैविंग सम स्पेशल नॉलेज एंड स्किल विच इज यूज इम्पार्शियली टू सर्व द वेरियस सेक्शन ऑफ सोसाइटी। एंड एम्प्लॉयमेंट इट रेफर टू डेट इकोनॉमिक एक्टिविटी विच इज अंडरटेकन बाय पर्सन फॉर अदर इन फॉर दिस ही रिसीव्स ए रेमुनरेशन इन योर डेट सर्विस, जिसमें उसे क्या मिलेगा, रेमुनरेशन मिलेगा उस काम के लिए। डियर फ्रेंड्स आई होप आपको ये पसंद आया होगा, अगर आपको ये पसंद आए हमारे चैनल से जुड़े रहिए। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।